اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، پروگرام کریم واش میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ہمیشہ کی طرح اسی دعا کے ساتھ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں سچ کہنے اور سچ سننے کی توفیق عطا فرما۔ آج بھی جرم کی بہت سی کہانیاں اور مجرموں کے انجام لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ جو آج کا رن ڈاؤن ہے اس کے اندر آئی جی سندھ کی تبدیلی کا معاملہ ہے۔ وزیر اعظم نے آئی جی سندھ کی تبدیلی سے متعلق رضامندی کا اظہار کر دیا ہے۔ ریلوے کے خسارے سے متعلق آج ہائی کورٹ کافی زیادہ برہم نظر آئی۔ اس کے علاوہ گندم کے گوداموں کے اندر گندم کی قیمت سے زائد کرایہ ادا کیا گیا ہے۔ پشاور ہائی کورٹ کے اندر لاپتہ افراد کا آج کیس تھا۔ اس کے علاوہ جرم کی کہانیاں کچھ اور بھی ہیں جو پروگرام کے اندر شامل کریں۔ آغاز کرنا ہے پروگرام کا، اور اس سے پہلے اپنے پینلسٹ کا آپ کے ساتھ تعارف کروانا چاہوں گا۔ عباس چدھڑ ایڈوکیٹ آج پروگرام کے اندر شامل ہے، اپنے شعبے سے متعلق اپنی آرا کا اظہار کرتے رہیں گے۔ بات کریں گے آئی جی سندھ کی۔ آئی جی سندھ سے متعلق گزشتہ دنوں خبریں کافی زیادہ میڈیا کے اندر ان رہیں، لوگوں کا کنسرن بھی اس حوالے سے تھا۔ وزیر اعلیٰ سندھ آئی جی سندھ کی تبدیلی سے متعلق بہت زیادہ کنسرن تھے اور فیصلہ کر چکے تھے، لیکن وفاقی حکومت کی جانب سے اس حوالے سے کافی زیادہ ہرڈلز اٹکائی جا رہی تھی۔ لیکن آج جب گورنر سندھ نے اس حوالے سے اپنی رضامندی کا اظہار کیا اور حمایت کی پیپلز پارٹی کے اس فیصلے کی، تو وزیر اعظم بھی رضامند نظر آئے۔ وزیر اعظم آج کراچی کے اندر موجود ہیں۔ مزید کیا فیصلہ ہوا اس حوالے سے، کون آئی جی سندھ ہو سکتا ہے، جان لیتے ہیں اپنے رپورٹر راجہ عمران سے۔ جی راجہ عمران، بالکل رائے صاحب، آئی جی سندھ کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو ایک بہت بڑا ایشو بنا ہوا تھا پچھلے چند ہفتوں سے سندھ میں، اور اس حوالے سے آج چونکہ وزیر اعظم کا ایک مختصر دورہ تھا، ایک روزہ دورہ تھا، اس حوالے سے آج وزیر اعظم عمران خان کی وزیر اعلیٰ سندھ سے ایک ملاقات ہوئی، جس پر آئی جی کے حوالے سے جو ہے جو تحفظات تھے سندھ حکومت کے وہ تمام تر ذرائع کے مطابق دور ہو گئے، اور اس حوالے سے جو وفاقی حکومت اور سندھ حکومت جو ہے وہ ایک پیج پہ آ چکی ہیں۔ اور اس حوالے سے اگر بات کی جائے آئی جی کے لیے جو نام اس وقت مضبوط امیدوار اس وقت نظر آتے ہیں، اس میں مشتاق مہر اور کامران فضل کے نام جو ہیں وہ زیر غور ہے، کیونکہ جب سندھ حکومت کی جانب سے آئی جی کو ہٹانے کا کہا گیا تھا تو اس وقت وفاق کی طرف سے جو ہے ان کی مخالفت کی گئی تھی، اور پی ٹی آئی کے مختلف رہنماؤں نے اس کے حوالے سے اپنے بیانات بھی دیے تھے، اور وہ آئی جی جو موجودہ آئی جی ہیں ان کے حق میں جو ہیں وہ کھڑے بھی ہو گئے تھے۔ اس حوالے سے ایک جو ہے سول سوسائٹی کی جانب سے جو ہے پٹیشن جو ہے وہ بھی ہائی کورٹ میں دائر کی گئی تھی، لیکن ہائی کورٹ نے اس پہ یہ فیصلہ کیا تھا کہ دونوں حکومتیں وفاق اور سندھ حکومت مشاورت کر لیں اور اس کے بعد جو ہے آئی جی کا تعیناتی جو ہے قانون کے مطابق کریں۔ تو آج یہ ایک اہم میٹنگ ہوئی ہے گورنر ہاؤس میں، جس میں گورنر سندھ جو ہیں انہوں نے بھی سندھ حکومت کی حمایت میں نظر آئے، اور آئی جی سندھ کو تبادلے کے راجہ عمران گورنر سندھ کی حمایت سے یوں نظر آتا ہے کہ کچھ برف پگھلی ہے اپوزیشن کے حوالے سے، بلکہ اگر یوں کہا جائے سندھ حکومت کے حوالے سے تو بھیجانا ہوگا۔ اب پاکستان تحریک انصاف کے وہ لوگ جو موجودہ آئی جی کی حمایت کر رہے تھے وہ بغلے بجا رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیں رائے صاحب، اس حوالے سے اگر گورنر سندھ کی بات کی جائے تو ان کے بھی شروع کے جو اسٹیٹمنٹ آئے تھے تو وہ بھی موجودہ جو آئی جی ہیں ان کے حق میں نظر آتے تھے، لیکن اب یقیناً کیونکہ عمران خان کی آج ملاقات ہوئی وزیر اعظم پاکستان کی، اور گورنر سندھ کے بھی جو ہیں وہ جو گورنر سندھ ہیں وہ بھی حمایتی نظر آئے وزیر اعلیٰ سندھ کے اس حوالے سے، تو یقیناً ان میں آپس میں اختلافات تو ضرور ہیں، لیکن چونکہ عمران خان نے اب اس پہ فیصلے کے حامی بھر لیا تو جس کی وجہ سے جو ہے وہ لوگ بھی اپنے سٹیٹمنٹ چینج کر دیں گے۔ اور تحریک انصاف کے سیاست کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو یقیناً اگر ایک دن وہ کسی کی حمایت میں ہوتے ہیں، اگر عمران خان دوسرے دن کوئی بھی سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں تو وہ اس کی حمایت کے لیے کوئی نہ کوئی لاجک جو ہے وہ ضرور سامنے لے آتے ہیں۔ تو اس حوالے سے میرا خیال راجہ عمران، یہ تو یو ٹرن کی کہانیاں ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کا ماضی ہو یا حال ہو یو ٹرنوں کے ساتھ بھرا ہوا ہے۔ آج وزیر اعظم کراچی کے اندر ہیں، بہت سی آپ نے ہمیں سٹوریاں دی ہیں کرائم کے حوالے سے بھی، تو آج ہمیں تھوڑا سا پولیٹیکل بھی بتا دیجئے۔ ماضی کے حریف جو ہیں وہ کچھ حلیف بنتے نظر آتے ہیں، اور جو حلیف تھے ان کے درمیان کچھ کشیدگی کچھ تناؤ نظر آتا ہے، کیا ان حریفوں کے درمیان کچھ برف پگھلتی نظر آتی ہے؟
آج کا جو ایک روزہ دورہ تھا اس میں عمران خان کا جو آج کی مصروفیات تھی اس میں جو جی ڈی اے سے ملاقات کے حوالے سے تھا, لیکن اسی حوالے سے کیونکہ حکومتی ایک اتحادی جماعت جو ایم کیو ایم پاکستان ہے اور وہ 13 سیٹوں کے ساتھ یقیناً ایک بڑی اتحادی جماعت ہے, لیکن اس طرح سے ضرور گلے شکوے سامنے آئے کیونکہ انہیں مدعو نہیں کیا گیا تھا, جس کے حوالے سے انہوں نے کل شام سے ہی اپنے اسٹیٹمنٹ دینا شروع کیے تھے. تو کیونکہ اب ایسا لگ رہا ہے کہ وفاقی حکومت کیونکہ آئی جی کے معاملے میں سندھ حکومت کے قریب چلی گئی, اور کوئی بھی اس حوالے سے جو لوگ سمجھ رہے تھے یا جو جس حساب سے جو ہے تحریک انصاف کے رہنما باتیں کر رہے تھے کہ ہم آئی جی کو نہیں جانے دیں گے, ساتھ کھڑے ہوں گے, تو آج وہ تو برف پگھل چکی ہے, اور اس حوالے سے ضرور ایم کیو ایم کے جو تحفظات تھے وہ زیادہ مضبوط ہوتے گئے, کیونکہ وہ ان سے جو وعدے وعید کیے گئے تھے, اور آج وزیر اعظم کا آنا اور انہیں مدعو نہ کرنا تو یہ کسی طرف اشارہ تو ضرور کرتا ہے, کیونکہ اگر جے ڈی یو کی بات کی جائے تو ان کی 3 سے 4 سیٹیں ہیں قومی اسمبلی کی, اور ایم کیو ایم کی 13 کے قریب سیٹیں جو ہیں, لیکن 13 سیٹوں والی جماعت کو جو ہے وہ آج ان سے ملاقات عمران خان کی نہیں ہوئی ہے. بہت بہت شکریہ راجہ عمران, آپ کا موسم بدل رہا ہے, اب دیکھتے ہیں کہ سیاست میں کوئی تبدیلی آتی ہے یا نہیں آتی. ماضی کے حریف جو ہے وہ حلیف بنتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور جو دوست تھے ان کے درمیان کچھ تناؤ کچھ کشیدگی نظر آتی ہے. کیا یہ کشیدگی یہ خلیج جو ہے وہ مزید بڑھے گی, یا پھر حالات جو ہے وہ درست سمت کے اندر چلے جائیں گے, آنے والا کل اس حوالے سے بہتر نشاندہی کر سکے گا. عباس تدر ہمارے ساتھ موجود ہیں. عباس تدر صاحب, آئی جی کی اپوائنٹمنٹ کس کا پروگریٹو ہے, کس طرح ہوتی ہے؟ وزیر اعلیٰ سندھ جو ہے وہ اس حوالے سے مخالفت کر رہے تھے, وفاقی حکومت موجود آئی جی کی حمایت کر رہی تھی, آخر یہ معاملہ ہے کیا, کس طرح یہ معاملہ سیٹل ڈاؤن ہوتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. رائے صاحب, جو آئی جی کی اپوائنٹمنٹ ہے اس کا پروسیجر جو ہے پولیس آرڈر 2002 میں ڈیفائن کیا گیا ہے, میرا خیال ہے کہ شاید اس کا آرٹیکل 10 اور 11 میں یہ ڈیفائنڈ ہے. اس میں بتایا گیا ہے کہ جب پروینشل گورنمنٹ جو ہے وہ 3 سوٹیبل جو ہیڈ آف دی پولیس ڈپارٹمنٹ ہے, پروینشل ہیڈ جسے کہ جیسا کہ جسے ہم آئی جی کہتے ہیں, آئی جی کی اپوائنٹمنٹ کے لیے 3 سوٹیبل نام جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کو بھجوائے گی, اور فیڈرل گورنمنٹ آؤٹ آف دوز 3 جو بندے ہیں ان میں سے جو بیسٹ ان کو نظر آتا ہے کہ پولیس آفیشل کے طور کے اوپر اس کی خدمات جو ہیں وہ صوبے کے حوالے کرنے چاہیے, تو وہ پھر اپوائنٹمنٹ ہے بائی دا فیڈرل گورنمنٹ. یہ ویسے تو فیڈرل گورنمنٹ ہی اس کو اپوائنٹ کر سکتی ہے. 18ویں ترمیم جب آئی تو پھر صوبوں کو کافی زیادہ اختیارات مل گئے, لا اینڈ آرڈر یقیناً ایک صوبائی مسئلہ ہے, اور اس کے اندر وفاقی حکومت کی انٹرفیئرنس آپ سمجھتے ہیں جسٹیفائیڈ ہے؟ کیونکہ جب لا اینڈ آرڈر کی بات آتی ہے تو پھر یہ کہا جاتا ہے کہ صوبے کے وزیر اعلیٰ سے پوچھا جائے, صوبے کا وزیر اعلیٰ چاہتا ہے کسی اور کو آئی جی بنانا, وفاق کسی اور کو اپوائنٹ کر دے, تو ایسی صورت کے اندر تو کافی زیادہ کشیدگی پیدا ہوتی ہے, کیونکہ ابھی تو چلی معاملات سیٹل ڈاؤن ہو گئے, لیکن اگر یہ سیٹل ڈاؤن نہ ہوتے تو لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کا رسپانسبل کسے کہا جاتا؟ ٹیکنیکلی طور پہ تو صوبے کا جو رسپانسبل ہے وہ چیف ایگزیکٹو جو ہوتا ہے وہ وزیر اعلیٰ ہی ہوتا ہے, اور وزیر اعلیٰ کی جو منشا ہے وہ پروینشل جو آفیسر ہے جو صوبائی آئی جی صاحب جو ہیں ان کے ساتھ ان کی کوآرڈینیشن اور ان کی اوبیڈینس کرنا, یہ ایک قانونی اس کی ذمہ داری ہے. بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ جیسے سندھ کے اندر تو بالخصوص ایسے ہو رہا ہے کہ وہاں پہ جو ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب ہوتے ہیں ان کا جو ہے پروینشل پولیس آفیسر سے آئی جی سے ڈسپیوٹ کسی نہ کسی وجہ سے آ جاتا ہے, جس کو بعد میں وہ ٹیکنیکلی طور پہ ہینڈل کرنے کی کوشش کرتے ہیں, تو فیڈرل گورنمنٹ چونکہ ان کی نہیں ہے تو پھر وہ جو آئی جی ہیں وہ فیڈرل گورنمنٹ کی سپورٹ لیتے ہیں, اور بعض اوقات وہ پھر آج کل آپ کو پتا ہائی کورٹ میں بھی چلا جاتے ہیں, جی میرا ٹنیور جو ہے وہ ٹنیور میرا مجھے پری میچور انہوں نے مجھے ہٹا رہے ہیں, تو یہ انلیگل ہے اور یہ وائلیشن ہے. تو ایسے حالات کے اندر دیکھیں آپ, ایک عام سی بات ہے جب ایک جواب جو ہے وہ پروینشل آپ کے جو ہیڈ ہے جس کو ہم چیف منسٹر نے دینا ہے, تو میرے ذاتی نقطہ نظر یہ ہے کہ جو آئی جی اور جو پولیس آفیشر کے ڈپارٹمنٹ کے جو لوگ ہیں وہ بھی پروینشل گورنمنٹ کی منشا کے مطابق ہی ہونے چاہیے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو طریقہ کار موجودہ ہے اس کو عدالت کے اندر چیلنج کیا جا سکتا ہے تاکہ ماضی کے اندر بلا وجہ کی کشیدگیاں پیدا نہ ہوں؟ اس کے اندر صرف ایک چیز کر لیں, باقی تو وہ پروسیجر اتنا نہیں ہے, کیونکہ پھر بھی فیڈرل گورنمنٹ کی کچھ نہ کچھ انوالومنٹ جو ہے وہ صوبے میں ہوتی ہے, گورنر ان کا بیٹھا ہوتا ہے, اور فیڈرل گورنمنٹ کے بہت سے اسٹیک جو ہوتے ہیں وہ پولیس کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں, تو اس لیے میرا یہ خیال ہے کہ اس کا جو پروسیجر ہے وہ تو ٹھیک لکھا ہوا ہے کہ 3 لوگوں کے نام جو ہیں وہ پرمیشنل گورنمنٹ جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کو بھیجے, اور فیڈرل گورنمنٹ ان میں سے کسی ایک کو اپوائنٹ کر دے.
तो जहां पे इस तरह का डिस्प्यूट आना शुरू हो जाए तो वहां पे कोई उसका मैकेनिज्म बनना चाहिए कि किन ग्राउंड्स के ऊपर जो है वो आईजी को प्रीमैच्योर उसको ट्रांसफर किया जाएगा और कौन सी ऐसी ग्राउंड्स अवेलेबल हों जिसकी जिसकी वजह से आईजी जो है वो जो चीफ चीफ अपना मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर ऑफ प्रोविंस है वो अगर रिकमेंडेशन भेजे तो उसके पास भी कोई ना कोई रीजनेबल सूटेबल ऐसी कोई रीजंस होनी चाहिए जो कि उसको तब्दील करने के लिए काफ़ी, जैसे कि लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन में अगर वो समझते हैं कि कंट्रोल नहीं कर पा रहे कि यहाँ को रिश्वत का जो बाजार बहुत ज़्यादा गर्म हो गया हुआ है या वफाकी हुकूमत किसी को नॉमिनेट करती है तो उसके लिए अगर वो इख्तलाफ करते हैं तो उसके पास सॉलिड ग्राउंड्स मौजूद होनी चाहिए। वफाकी हुकूमत को डायरेक्ट तो अपॉइंटमेंट नहीं कर सकती, वफाकी हुकूमत ने जब भी अपॉइंटमेंट करनी है ऑन दी रिक्वेस्ट एंड सबमिशन ऑफ दी परमिशन गवर्नमेंट करनी है और वो जो तीन लोगों के नाम चूज करने का अथॉरिटी है वो तो है प्रोविंशियल गवर्नमेंट के पास। हम प्रोविंशियल गवर्नमेंट आउट ऑफ थ्री जो उनमें से एक बंदा जो है वो अपॉइंट करना है वो फेडरल गवर्नमेंट करती है तो बाद अवकात ऐसे हो जाता है कि जिस तरह अभी इनकी ये मंशा थी सिंध गवर्नमेंट की कि हम मौजूदा आईजी को हटा दें। तो मेरा ये ख्याल है कि अगर प्रोविंशियल गवर्नमेंट एक लिख के भिजवाती है जैसा कि पंजाब के अंदर भी ये हुआ है दो तीन दफ़ा, तो ऐसे हालात के अंदर आपने जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है वो चूंकि रिस्पॉन्सिबल है लॉ एंड ऑर्डर की तो उस सूरत में तो उसको तब्दील करने में। अब एक दूसरा मामला आता है कि आईजी की तकरीरी 3 साल के लिए की जाती है। अब परवेज इमाम की जो तकरीरी है उसको 3 साल पूरे नहीं हुए उन्हें तब्दील किया जा रहा है, जो आईजी की तंजीम है साबिक आईजी की उसने भी इसके ऊपर कंसर्न शो किया है। जो रूल्स ऑफ बिजनेस हैं, जो जॉब की मैकेनिज्म है उसके हवाले से आप क्या कहेंगे, क्या 3 साल पूरे करना जरूरी है या 3 साल से पहले भी ट्रांसफर मुमकिन है? देखिए ट्रांसफर अगर तो चैलेंज ना की जाए तो मुमकिन है। अगर आप जैसे कि आपको पता है कि फेडरल गवर्नमेंट के अंदर भी यही हुआ था कि वहाँ पे आईजी को उन्होंने चेंज किया था टेलीफोनिक कॉल के ऊपर, तो उसके बाद वो सुप्रीम कोर्ट ने उसके ऊपर सुबह मोटर लिया और उसको स्टे दे दिया और इसी तरह हाई कोर्ट सिंध ने भी ऐसे हालात के अंदर कई दफ़ा जो है स्टे ऑर्डर जारी किए हैं। तो मेरा तो ये ख्याल है कि मकूल रीज़न तो यही है कि अगर एक आदमी सर्विस के लिए है वो ऑन ऑफ द स्टेट फेडरल गवर्नमेंट का चाहे वो एम्प्लॉई है चाहे वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट का है, अगर वो एक इदारे का हेड जो है जो एक सूबे का हेड है अगर वो उससे मुतमिन नहीं है तो मेरा नहीं ख्याल कि यहाँ पे इसकी जंग होनी चाहिए कि नहीं जी मैं तो यहाँ पे आईजी रहूँगा और आप मुझे हटा रहे हैं तो मैं नहीं हट रहा। क्योंकि यह इस पास से तो मैं भी इनकार नहीं करूँगा बल्कि कोई भी पाकिस्तान इनकार नहीं करेगा कि पुलिस का जो डिपार्टमेंट है उसको इंडिपेंडेंट होना चाहिए और उसकी उसके ऊपर पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस नहीं होना चाहिए, लेकिन ये बात भी दुरुस्त है कि चूंकि लॉ एंड ऑर्डर जो है अल्टीमेट जाकर पर सूबे की हुकूमत के जुम्मे पड़ता है तो ऐसे हालात के अंदर अगर आईजी को जो है वो चीफ मिनिस्टर के हुक्म की एट लीस्ट जो लॉफुल उसके ऑर्डर्स हैं उसकी तमील करनी चाहिए और तमील ना करने की सूरत में अगर वो नहीं करता तो फिर एज अ हेड ऑफ दी प्रोविंस वो अगर कोई रिकमेंडेशन फेडरल गवर्नमेंट को भेजता है तो ऐसे हालात के अंदर उसकी तब्दीली की जो है ना वो इशू नहीं बनाना चाहिए। इससे पुलिस का मोरल भी थोड़ा ख़राब होता है और दूसरे मायने में ये भी बात सामने आती है कि जब प्रोविंशियल गवर्नमेंट के वर्सेस जो है वो उसका प्रोविंशियल ऑफिसर जो है पुलिस ऑफिसर अगर वो वर्सेस प्रोविंशियल गवर्नमेंट हो जो तो ये ऐसे टाइटल जब हाई कोर्टों में लगे होते हैं तो आप खुद इसका अंदाजा करें ना कि इसकी क्या एक अखलाकी तौर के ऊपर इसके ऊपर भी थोड़ा सा कदगन है। बाकी रहा मसला लॉ के मुताबिक तो लॉ के मुताबिक अगर आप 3 साल के लिए एक बंदे को अपॉइंट कर दें और वो ना अहल हो और वो कर ना सकता हो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को कंट्रोल तो ऐसे हालात में प्रोविंशियल गवर्नमेंट या प्रोविंशियल गवर्नमेंट के अपने डिसबे करता हो उनके ऑर्डर को या उनकी बात को ना तस्लीम करता हो तो ऐसे हालात के अंदर अगर वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट अगर ये नहीं कर सकती और फेडरल गवर्नमेंट उसको रोकती है तो ऐसे हालात में तो आपको पता फिर होगा क्या कि अल्टीमेट यही होगा कि वो कॉन्ट्रडिक्शन आएंगी तो फिर तो चार्जशीट किया जाना चाहिए ऐसे अफसर को जो हुकूमत के अहकाम नहीं मानता या अपनी ड्यूटी को फुलफिल नहीं करता, ऐसे शख्स के खिलाफ तो चार्जशीट आनी चाहिए। ये वो चार्जशीट का जो आईजी लेवल की बात है ना वो भी एक डिफरेंट वो एक टॉपिक हो जाएगा और उस पर डिटेल डिस्कस करना पड़ेगा। देखिए इस वक्त बात सिर्फ इतनी है कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट में आपकी जिस तरह मैंने उस दिन बात की थी कि डिस्क्रिशन ऑफ जो है वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जैसे ऑर्डिनेंस जारी करने के लिए तो वो उसकी सेटिस्फेक्शन है। अब एक चीफ मिनिस्टर सेटिस्फाइड नहीं है उसकी सेटिस्फेक्शन का अब वो लेवल तो कोई डिफाइंड नहीं है ना कि आपकी ये नहीं होगा तो ये होगा तो ये होगा तो फिर मतलब उसकी विल है अगर वो समझता है कि ये मेरे लिए ये मुझे ऑफिसर मुझे सही नहीं है तो आप चीफ मिनिस्टर भी तो आपको पता है फिर एक वो भी तो एक अथॉरिटी है तो आप यहाँ भी अगर जब कंपैरिजन हम करेंगे पावर का और कंपैरिजन करेंगे कि ओबीडियंस का और होने का या ना होने का तो मेरा ये ख्याल है कि इस सूरत में जबकि प्रोविंशियल पुलिस ऑफिसर आईजी
और प्रोविंशियल जो एक चीफ एग्जीक्यूटिव वजीर आला के दरमियान अगर ऐसे इशू आता है तो ऐसे हालात में जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है उसकी बात को मानना चाहिए। यहाँ पर बात को मानना चाहिए, चीफ मिनिस्टर की बात को। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चले। अगली कहानी शेख रशीद से मुतल्लिक है। शेख रशीद जो कि वफाकी वजीर है रेलवे के, आज खूब सरजनिश की है अदालत ने उनकी, बल्कि कल उनको तलब भी कर लिया है। मामला क्या है, क्यों करिए अदालत कहने के ऊपर मजबूर हो गई। पाकिस्तान रेलवे का अदारा पाकिस्तान का करप्ट तरीन अदारा है। अदालत ने यहां तक कहा कि रेलवे के अंदर रोज हुकूमतें बनाई और गिराई जाती हैं। अदालतें काफी ज्यादा इस हवाले से बरहम थी। हमारे रिपोर्टर अलादाद सदीकी मौजूद हैं। अलादाद सदीकी से जान लेते हैं कि आज अदालत उस्मा ने इस हवाले से मजीद क्या कहा। जी अलादाद जी, रेलवे खसारा केस की आज सुप्रीम कोर्ट में समाप्त हुई। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में तीन रुकनी बेंच ने इस अहम केस की समाप्त की। सुप्रीम कोर्ट ने वजीर रेलवे शेख रशीद अहमद, सेक्रेटरी रेलवे, सीईओ रेलवे को कल तलब कर लिया है। सुप्रीम कोर्ट का रेलवे से मुतलक आर्डर रिपोर्ट पर इजहार बरहमी भी सामने आया। एक सारा आपका रिकॉर्ड कंप्यूटराइज होने के बजाय मैनुअल है, ये कहना था चीफ जस्टिस का। उनका जस्टिस एजाज अलहसन का इस मौके पर कहना था कि रेलवे को अरबों रुपए का खसारा हो रहा है, रिपोर्ट ने वाजह कर दिया है, रेलवे का निजाम चल ही नहीं रहा। ये भी उनका कहना था कि दुनिया बुलेट ट्रेन चलाकर मजीद आगे जा रही है, जिसको रेलवे वजारत दरकार है, पहले खुद रेलवे पर सफर उसे करना होता है, ये कहना था चीफ जस्टिस का। उनका कहना था कि रेलवे का पूरा महकमा सियासत में पड़ा हुआ है, रोज हुकूमत गिरा रहा है और बना रहा है, ना इनका काम वजारत संभाल पा रहे हैं ये। और जस्टिस चीफ जस्टिस का वजीर रेलवे का नाम लिए बगैर ये रिमार्क सामने आए हैं। मैच पर रेलवे ना मुसाफर और ना माल गाड़ियां चल रही हैं, रेलवे पर सफर करने वाला हर पद खतरे में सफर कर रहा है, ना रेलवे स्टेशन दुरुस्त है, ना ट्रैक और ना सिग्नल ठीक है। ये भी कहना था चीफ जस्टिस का कि रेलवे से कब पाकिस्तान में कोई इदारा नहीं, रेलवे में कोई चीज दुरुस्त अंदाज में नहीं चल रही। आज की हम पाकिस्तान में 18वीं सदी की रेल चला रहे हैं, मुसाफर गाड़ियों का हाल देखें, रेलवे में जो आग लगी थी इस मामले का क्या बना है, ये भी पूछा इस मौके पर चीफ जस्टिस ने। मामले पर इंक्वायरी हुई है, दो अफराद के खिलाफ कार्रवाई हुई है, ये कहना था वकील रेलवे का। चीफ जस्टिस का कहना था इस मौके पर कि चूल्हे में फेंके अपनी कार्रवाई, रेलवे के सीईओ अदालत में पेश क्यों नहीं हुए, सबक सीईओ को नोटिस गया मौजूदा को नहीं, ये कहना था वकील रेलवे का। सबक को गया है, आम केस था, मौजूदा को पेश होना चाहिए था, ये कहना था चीफ जस्टिस का। उनका कहना था बुलवा ले अपने सीईओ को, वो कहाँ है, सीईओ इस वक्त लाहौर में है, वकील रेलवे का कहना था। और अदालत ने केस की समाप्त कल तक मुलतवी कर दी। अलादाद सिद्दीकी, अब कल जो तलब किया गया है सीईओ को और शेख रशीद वजीर रेलवे को, कल उनसे क्या जवाब तलब किया जाएगा? जाहिर है जब उन्हें कोई नोटिस दिए हैं तो कोई जवाब या सवाल भी उनसे पूछा गया होगा। जी, इस हवाले से क्योंकि जो रिपोर्ट इससे कबल आज पेश की गई थी उससे उस पर काफी बरहमी का इजहार आया है, और उसमें ये कहा गया है कि कोई ये मबहम है, और उसके अलावा ये कंप्यूटराइज होने के बजाय ये जो है मैनुअल बनाई गई है। और उसके अलावा इस मौके पर ये भी रिमार्क सामने आए कि इस ये जो रिपोर्ट आपने बनाई है इसको चूल्हे में डाले लामाला। जो इस इन रिमार्क के बाद कल जो मजीद अदालत की तरफ से, बहुत बहुत शुक्रिया अदालत से। देखिए, आपका रिपोर्ट मैनुअल थी, अदालत ये तवक्को कर रही थी कि बुलेट ट्रेन के दौर के अंदर मैनुअल रिपोर्ट मुनासिब नहीं है। शेख रशीद ने दावे बहुत बड़े बड़े किए थे। शेख रशीद का कहना यह था कि वो रेलवे को खसारे से निकाल लाए, लेकिन अदालत उस्मान ने आज सर्टिफिकेट जारी कर दिया कि ना तो मालगाड़ियां चल रही हैं और ना ही मुसाफिर भोगियों की हालत ऐसी है, बल्कि अदालत ने तो यहां तक कह दिया कि जो शख्स रेलवे के निजाम को चला रहा है उसे रेल के ऊपर सफर करना चाहिए। अब्बास चदर साहब, मैनुअल रिपोर्ट पेश करना इस कदर गैर कानूनी था कि अदालत इस कदर शदीद बरहम नजर आई? नहीं, देखिए बात यह थी, आप जो सेंटेंस लिखते हैं, जो वर्ड्स है, वर्ड्स को डिफाइन करने की एक ही डेफिनेशन है, वो यही है कि जो चीज लिखी जाए वो पढ़ी जाए और समझ में आए कि क्या लिखा हुआ है। अब उसके अंदर वो उसको चाहे कंप्यूटराइज्ड कर दें, चाहे उसको वो कोई बहुत आला किस्म की अच्छी अंग्रेज़ी में लिख लें, चाहे वो हाथ से लिख के कुछ रिपोर्ट जमा करवा दें, लेकिन बाहर तौर एक चीज़ ज़रूर है कि जहाँ तक तहरीर की बात है, तहरीर तो मैंने आपको अर्ज़ कर दी कि वो तो जिस हालत में भी हो तहरीर होती है,
लेकिन आपने देखना होता है कि आप वो तहरीर पेश कहाँ कर रहे हैं। लेट सी, अगर जैसे कि अगर यही तहरीर सिविल कोर्ट के अंदर ये लाते तो शायद इनकी कोई ऑब्जेक्शन ना होती। अब आप ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने एक इदारा बतौर इदारा एक रिपोर्ट पेश कर रहा है, तो ऐसे रात में मैनुअल रिपोर्ट पेश करना और उसके बाद फिर उन्होंने डांट उन्होंने सही पिलाई है उन्हें। बल्कि यहां तक कह दिया चीफ जस्टिस ने कि चूल्हे में जाए आपकी ये रिपोर्ट। जी बिल्कुल सही है, क्योंकि वो खैर चलें, चीफ जस्टिस साहब का अपना व्यू, चूंकि मैं तो हमेशा ये कहता हूँ कि जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं वो फिजारी बात है, पाकिस्तानी अदलिया के हेड हैं और आइन के अंदर भी बहुत सी पावर्स हैं उनके पास, तो इस तरह की सिचुएशन जब हो और ऐसे इस तरह मिस्ट्रीट किया जाए कोर्ट्स के सामने प्रेजेंटेशन करते भी हुए, तो आज पेश नहीं हुए ना। हाँ, तो वही चीज़ है ना, जब आपको एक इतना बड़ा फोरम आपको बुला रहा है और ग्रांटेड ले रहे हैं, तो ये उसको आप उनको रूटीन के अंदर लें और रूटीन में आप किसी छोटे मोटे बंदे को भेज के वहाँ पर कह दें, तो ऐसे हालात के अंदर तो फिर भी मैं समझता हूँ कि उन्होंने अभी इनको इक्तफा दिया है, अदरवाइज डेकोरम ऑफ कोर्ट को भी खराब करना, ये भी दूसरे लफ्जों में कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ही होता है, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के अंदर आता है। और शेख रशीद साहब, आप रोजाना टॉक शोज के अंदर बैठते हैं और आप तो ये कहा करते हैं कि मैं तो रोज जलसा करता हूं, अब ये जलसे वलसे बंद करें, अब आप हुकूमत के अंदर हैं, अब काम करके दिखाएं, अब आपकी डोमेन जो है वो रेलवे है, रेलवे को ठीक करके दिखाएं, रेलवे के नुकसान का जो खसारा है वो कम करके दिखाएं, बजाय इसके कि आप रोज बैठकर भाषण दें कि हुकूमत जा रही है, आ रही है, फलाना मजबूत है, फलाना कमजोर है। वी डोंट नीड दिस काइंड ऑफ स्टेटमेंट फ्रॉम यू। हमें तो ये चाहिए कि जो आपकी जिम्मेदारी है आप उस जिम्मेदारी पर पूरा उतर रहे हैं या नहीं उतर रहे, आप अपनी रेलवे के हालात बताया करें ना रोज आकर, आप ये बताया करें जो जिम्मेदारी आपको मिली थी आपने उस जिम्मेदारी के ऊपर किस हद तक अमल दरामद किया, बजाय इसके कि आप दूसरों की वजारत के अंदर पांव उड़ाते फिरें और फिर अदालत से झिड़कियां सुने, और फिर आप तो वो शख्स हैं जो झिड़कियां खाकर भी बेमजा नहीं होते। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो लाहौर की नहर जो शानदार नहर है उसके ऊपर लगे हुए दरख्तों को काटने से मुतल्लिक अदालत आलिया लाहौर ने सख्त तरीन अहकामात जारी किए हैं, ये अहकामात क्या हैं आपको जरूर बताएंगे, लेकिन यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। लाहौर की तारीखी नहर और नहर के गिर्द लगे हुए दरख्त, लाहौरियों से पूछा जाए तो वो आपको बताएंगे कि यह क्या खूबसूरत मंजर होता है, हत्ता कि गर्मियों के दिनों में या फिर सर्दियों की धुंध लगी शामें हों, लाहौर में ये दरख्त इंतहाई खूबसूरत और रोमानवी मंजर पेश करते हैं, लेकिन गुज़िश्ता आधवार में ये दरख्त मुसलसल काटे जा रहे हैं, लाहौर के खूबसूरती और हुस्न को गहनाया जा रहा है, हुकूमत की जानिब से कभी सड़कों को चौड़ा करने के नाम पर और कभी किसी और अलल्ले तलल्ले के नाम पर इन कदीमी दरख्तों को काटा जा रहा है। आज लाहौर हाईकोर्ट के अंदर इन दरख्तों को काटने से मुतल्लिक समात हुई और अदालत शदीद बरहम यहां पर भी नजर आई। अदालत ने कहा कि अगर महकमा माहौलियात से पूछे बगैर दरख्त काटे गए जो नहर के ऊपर लगे हुए हैं तो सीधा जेल भिजवाया जाएगा। हमारे साथ हमारे रिपोर्टर नईम अख्तर मौजूद हैं, उनसे केस की मजीद तफसील जान लेते हैं। जी नईम अख्तर। जी बिल्कुल, लाहौर हाईकोर्ट में कनाल रोड से दरख्त काटने के खिलाफ आज केस की सुनवाई हुई। चीफ जस्टिस लाहौर हाईकोर्ट ने अदालत ने कनाल रोड से लेस्को और पीएचए समेत दीगर महकमों को दरख्त काटने से रोक दिया। हाईकोर्ट ने दरख्त काटने के खिलाफ में इम्तनाई भी जारी कर दिया है। चीफ जस्टिस लाहौर हाईकोर्ट इस मौका पर बरहम भी नजर आए। उन्होंने अपने रिमार्क में कहा कि अगर दरख्त का एक भी पत्ता काटा गया तो दो पत्ता काटने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करते हुए इन्हें जेल भिजवा दिया जाएगा। अदालत ने इस मार्च के दौरान नोटिस जारी करते हुए पंजाब हुकूमत और पीएचए से भी जवाब तलब कर लिया है। चीफ जस्टिस लाहौर हाईकोर्ट ने दरख्वास्त पर आज ही समाप्त की है। पीएचए की दरख्वास्त में सजा की गई थी कि पीएचए की मंजूरी के बगैर दरख्त की कटाई नहीं की जा सकती, पीएचए दरख्तों की हिफाजत और कटवाई रखवाने के लिए इकदाम बिल्कुल नहीं कर रही। लाहौर में दरख्तों की कटाई के खिलाफ इकदाम किए जाए, हाईकोर्ट ने पीएचए को दरख्तों की कटवाई रखवाने और दरख्त काटने के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दे। अदालत ने पीएचए को दरख्त की हिफाजत के लिए इकदाम करने की इस्तदा दे, जिस पर अदालत ने आज समाप्त की और दरख्त काटने से रोक दिया है। जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका नईम अख्तर। अब्बास सदर साहब,
درخت خوبصورتی ہیں اور لاہور نہر کے اوپر لگے ہوئے درخت ایک اپنی رومانوی حیثیت رکھتے ہیں۔ یہ قدیم ترین درخت ہیں، کئی کئی سال ہو چکے ہیں ان کو، بلکہ کئی درخت تو 100 سال سے بھی زائد پرانے ہیں۔ لیکن جب آپ کے شہر بڑے ہوتے ہیں، جب معاشرے کے اندر تبدیلیاں آتی ہیں، تو سڑکوں کو، آمد و رفت کے راستوں کو بھی جو ہے وہ چوڑا کیا جاتا ہے۔ ایسی صورتحال کے اندر، ماضی کے اندر بھی جب درخت کاٹے گئے تو ایک درخت کی جگہ کئی درجن اور درخت لگائے گئے۔ تو کیا اس طرح کے احکامات سے آپ نہیں سمجھتے کہ سیوک رائٹس جو ہے وہ متاثر ہوتے؟ رائے صاحب، گزارے یہ ہے کہ درخت کا وجود جو ہے وہ انسانی وجود کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اور تاریخی طور کے اوپر اگر ایک درخت کی اہمیت ہے تو وہ تو ایک سیپریٹ چیز ہے کہ یہ 400 سال پرانا ہے یا 200 سال پرانا ہے یا یہ کب لگے تھے اور کتنی سال میں لگے تھے۔ چدر صاحب، ٹیکنالوجی بھی بڑی جدید آ گئی ہے۔ آپ نے 400 سال پرانا درخت ہے یا 200 سال پرانا درخت ہے، آپ اس کو اس کی مٹی کے سمیت ہی نکالتے ہیں اور کسی دوسری جگہ پر شفٹ کر دیتے ہیں۔ ماضی کے اندر جب شہباز شریف نے نہر کی ایکسٹینشن کا کام کیا تو بہت سارے درختوں کو اسی طرح نکالا گیا زندہ اور دوسری جگہ کے اوپر منتقل کر دیا گیا۔ نہیں، یہ لیسکو جو ہے، یہ درخت جو کاٹ رہی ہوتی ہے، میرا اس میں خیال ہے کہ لیسکو وہ درخت کو کاٹتی ہے، درخت بھی نہیں کاٹتی بلکہ اوپر اس کی شاخیں کاٹتی ہے، جو کہ کوئی ہائی ٹینشن وائرز کے ساتھ اس کا ساتھ جڑنے کا اندیشہ ہوتا ہے۔ تو وہ میرا خیال اس کو تھوڑا سا تراش دیتے ہیں تاکہ، یا اوپر سے اس کو سلائڈ کر دیتے ہیں کہ تاکہ یہ تاروں کے ساتھ نہ جڑ سکے۔ ظاہر ہے چونکہ لیسکو کی جتنی وائرنگ ہے وہ تقریباً لاہور کے اندر جو ہے وہ آؤٹ ڈور ہے، اور ایسی صورتحال کے اندر تو درختوں کی تراش خراش بنتی ہے۔ جی بنتی ہے، ادروائز لیسکو درخت کو جڑ سے تو کاٹنے سے رہا، اس کو کیا تعلق ہے اس کا؟ وہاں گورنمنٹ اگر چاہے تو وہ کسی وجہ سے، جیسے کہ آپ سیوک، آپ کو پتہ سروسز جو ہیں وہ پاکستان میں لوگوں کو سڑکوں کا ہونا یا ضرورت کے مطابق سڑکوں کا ہونا، یہ ایک بیسک بات ہوتی ہے کسی بھی کنٹری کے لیے۔ تو اس ایسی صورتحال کے اندر پہلے بھی ہائی کورٹ کے اندر متعدد بار یہ ایسی ریٹس آئی ہیں، اور اس کے اوپر الٹیمیٹ فیصلہ یہی ہوا ہے کہ اگر جتنے درخت یہ کاٹ رہی ہے گورنمنٹ، اس کے متبادل جو ہے وہ انہوں نے جو درخت لگانوں کی اور درجنوں کی تعداد میں۔ اب جہاں تک یہ معاملہ آپ لیسکو کی بات کر رہے ہیں کہ لیسکو کو تراش خراش سے بھی منع کر دیا گیا ہے، جب یہ تاریں جڑتی ہیں یا گیلی ٹہنیاں بارش کے دنوں کے اندر دو تاروں کے ساتھ ٹکرا جاتی ہیں تو ٹرانسفارمر تک بلاسٹ ہو جاتا ہے، ڈی اتر جاتی ہے، لوگوں کو لوڈ شیڈنگ کا سامنا کرنا پڑتا ہے، بجلی کی بندش ہو جاتی ہے۔ ایسی صورت کے اندر اب لیسکو کیا کرے گا؟ عدالت عالیہ نے تو احکامات جاری کر دیے ہیں، اب ڈپارٹمنٹ کیا کرے؟ عدالت عالیہ کے حکم ماننے کے علاوہ ڈپارٹمنٹ کے پاس خود تو کوئی ڈسکرپشن پاور ایسی ہے نہیں کہ جو آنریبل لاہور ہائی کورٹ کا ریسٹریننگ آرڈر جو ہے وہ اس کو وائلیٹ کرے، اگر وائلیٹ کریں گے تو وہ کنٹیمپٹ آف کورٹ میں جائے گا۔ آپ سمجھتے ہیں کہ لیسکو کا وکیل اپنے کیس کو پلیڈ نہیں کر پایا ٹھیک سے؟ میرا خیال اس میں یہ ہے کہ یار، میں لائر کی حد تک تو نہیں کہہ سکتا کہ انہوں نے پلیڈ صحیح کیا ہے کہ نہیں کیا، بعض کا تو لائر پلیڈ کر رہا ہوتا ہے لیکن کورٹ ایک ویو بنا لیتی ہے کہ یہ درخت جو ہے شاید یہ ناجائز طور کے اوپر کچھ درختوں کو کاٹ رہے ہیں۔ تو ایسے حالات کے اندر کورٹ کا ویو بعض کا تو لائر کے بہترین آرگومنٹس کے باوجود بھی نہیں بنتا۔ میں اس پہ تو نہیں کہہ سکتا کہ لائر نے کیس ان کا ویک کیا، آپ نے تو اپنی برادری کو بچانا، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ لیسکو کا بیسیکلی جو درخت کاٹنے کی بات ہے، وہ تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ وہ درخت کاٹتے ہیں، یہ ضرور ہے کہ تراشتے ہیں درختوں کو تاکہ وہ ان کی تاروں کے ساتھ نہ جڑے۔ عباس چدر صاحب، لیسکو والے درختوں کو کاٹتے بھی ہیں، جب وہ نئے کھمبے لگاتے ہیں تو اس کی جگہ وہ جو پرانے درخت ہوتے ہیں ان کو کاٹ کر بہت ریئر وہ ایسی صورتحال بہت کم ہوتی ہے۔ آپ کو پتا ہے جب کبھی نئی تار، نئی کوئی پول لگنے ہیں تو یہ ہر روز ہوئی تو خیر کبھی کبھار شاید ہماری عمر میں نہ لگیں۔ لیکن اب جو احکامات آئے ہیں اس میں یہ کہا گیا ہے کہ محکمہ ماحولیات سے پوچھے بغیر آپ کچھ نہیں کاٹ سکتے۔ اب لیسکو نے جب ان درختوں کی چھانٹ کاٹ کرنی ہوگی، جب اسے تراشنا ہوگا، تو کیا وہ محکمہ ماحولیات سے اجازت لیں گے پہلے؟ جی ویسے تو پہلے بھی ایسے ہی ہے، اگر لیسکو کوئی سرٹن ایریاز کے اندر، بالخصوص ایسے ایریے جس کے اندر پبلک کا آنا جانا بہت ہے، اور جیسے کہ یہ نہر کے کنار روڈ کے اوپر جو درخت لگے ہوئے ہیں یا کسی اور جگہ پہ، ایسی جگہ پہ ہیں، تو وہ ان کو چاہیے کہ وہ پی ایچ اے کو لکھیں اس کے متعلق پہلے کہ آپ یہ درخت، فلاں درخت جو ہیں، یہ ہماری لائن جو اس کی بجلی کی وائر ہے، جو مین تارے ہیں، ان کو ٹچ کرنے کا اندیشہ ہے اور اس پہ جانی نقصان بھی ہو سکتا ہے، تو پی ایچ اے والے بھی اس کو ریموو کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے ان کو خود وائر ڈائریکٹ طور کے اوپر جا کے اپنے طور پہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں۔ اب جو ماحولیات والوں سے رابطہ کرنے کا کہا ہے، تو اس کے اندر ماحولیات سے رابطہ لازم ہوگا یا پھر وہ پی ایچ اے سے رابطہ کر کے معاملے کو شٹل ڈاؤن؟ ماحولیات والوں کا دیکھیں، وہ پھر ایک لمبی بحث ہے
कि माहौलियात का जो ऑर्डर में कहा गया जे, माहौलियात का जो आप देखें ना उनके जुरिस्डिक्शन है वो तो फिर माहौलियात वालों ने तो पूरे ओवरऑल ऑक्सीजन लेवल को देखना है, पोल्यूशन को देखना है, उन्होंने देखना है कि दरख्तों की क्वांटिटी कितनी है और कितनी रिक्वायर्ड है, वो सारी बातों में अगर जाएंगे तो वो तो फिर और बात हो जाएगी। लेकिन PHA की बात जहाँ तक है, दरख्तों की तराश और खराश जिसको काटना छोटा बड़ा करना एक डिफरेंट बात है, एक दरख्त को आप से अभी बात कर रहे थे तो मुझे एकदम ख्याल आया कि माहौलियात वालों से तो अपना काम दुरुस्त से ढंग से नहीं होता। लाहौर के गिर्दोनवाह के अंदर कई फैक्ट्रियां ऐसी हैं जो धुआं छोड़ती हैं, वहां पर ईंधन की जगह टायर चलाए जाते हैं, लेकिन उनके कानों पर जूं तक नहीं रेंगती। अगर कोई मीडिया इस हवाले से निशानदेही करे तो जाते हैं अफसरान, छोटा मोटा जुर्माना करते हैं और वापस आ जाते हैं, और अभी तक किसी फैक्ट्री को सील नहीं किया गया, हालांकि ईंधन की जगह वहां टायर चलाए जाते हैं, आलूदगी पैदा की जाती है और ये जो स्मोक का रोग लग जाता है लाहौरियों को, इसकी बुनियादी वजह भी महकमा माहौलियात की अदम दिलचस्पी और नाअहली है। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चलें। अगली कहानी का ताल्लुक सिंध सरकार के साथ है। सिंध सरकार ने गंदम को महफूज बनाने के लिए मुख्तलिफ गोदामों में रखा। जब सीजन के अंदर गंदम काटी जाती है, हुकूमतें गंदम खरीदती हैं तो फिर इन्हें प्रिक्योर कर लिया जाता है, कोल्ड स्टोरेज के अंदर रखा जाता है। लेकिन यहां पर लतीफा यह है कि गंदम की वो बोरी जिसकी कीमत शायद 3 से 4 हजार रुपए थी, उसके ऊपर जो फ्रेट दिया गया, जो किराया दिया गया, वो 9 हजार रुपए माहाना से जायद है। हमारे साथ हमारे रिपोर्टर इस वक्त नदीम शहजाद मौजूद हैं। नदीम शहजाद से पूछ लेते हैं कि ये मुम्मा क्या है, किस तरह कीमत से जायद किराया दिया गया है। जी नदीम शहजाद जी, ये कराची के अंदर एक नया मामला जो सामने इस वक्त देखा जाता है, मुहिमा ये कि गंदम जो सरकारी गोदामों में जो गंदम स्टॉक थी जो कि बिल्कुल नकारा हो चुकी है, ये पिपरी के गोदामों में थी जो उससे उसमें तकरीबन 40 हजार के करीब बोरियां थी और इनका जो किराया है जो गंदम की असल कीमत तकरीबन 3500 रुपए के लगभग थी एक बोरी की मालियत, लेकिन इस पर जो किराया की जो आया है इस पर वो तकरीबन 9 हजार रुपए का है। और इसको अगर मल्टीप्लाई किया जाए तो 3500 की बोरी पर 9 हजार रुपए का सालाना जो किराया रेंट, इसमें करोड़ों अरबों रुपए की ये गेम है। जिस पर ये जब मालूमात ली गई, मौजूदा जो वजीर है हरी राम, उन्होंने इस पर एक्शन लिया था कि जब इन गोदामों की हमें जरूरत नहीं है, सिंध सरकार के अपने गोदाम मौजूद है, तो फिर ये पिपरी के वफाक के गोदामों में क्यों गंदम रखी गई है। तो इस पर उनके सामने जब बात लाएगी कि 10 साल से ये रेंट जो है अदा करना है किया जा रहा है, जिसकी मद में अरबों रुपया जो है वो किराए की मद में बन चुका है, जिसकी जो एस्टिमेट इस वक्त तकरीबन 3 अरब 60 करोड़ के करीब रकम बनती है जो सिंध सरकार। नदीम शहजाद, ये बात समझ नहीं आती कि सूबे की गंदम है वफाक के गोदामों में रखी गई है, तो फिर फायदा किसको पहुंचाया गया, किसने ये फायदा उठाया? जी, इस हवाले से सिंध सरकार के अंदर अगर सबका दौर की भी बात की जाए तो मुख्तलिफ अंदाज में ये कमिश्नरों की मद में नवाजने की जो मराहत देने की जो सहूलियात फराम करने का अमल जारी रहा है। पहले भी गोदामों में अगर देखा जाए तो तय अगर लगती थी 18 बोरियों की या 22 बोरी की तो वो 12 की लगाकर ही गोदाम सील कर दी जाती है। जो सरकारी गोदाम है, गोदाम नंबर 1, 2, 3 लांडी के अंदर ये वाकया है, इन गोदामों में गुंजाइश ना होने की बुनियाद पर बाहर गंदम स्टॉक करवाई जाती थी, जिसमें पिपरी के गोदाम जो TCB का बहुत बड़ा गोदाम है जिसमें ह्यूज जो तादाद में जो है गंदम स्टॉक की जा सकती है, तो वहां पर ये रेंट पर लिए गए और वहां गंदम पड़ी पड़ी खराब हो गई, उस फरहमी उसकी जो तरसील थी वो बरवक्त ना की जा सकी, वो गंदम खराब फैक्ट्री मालकान को उठाने को तैयार नहीं थे। इसके साथ ही एक और इसी तरह के नवाजने की स्टोरी भी साथ मौजूद है कि जो सरकारी गोदाम है 1, 2, 3 नंबर गोदाम लांडी जो है, उनमें एक ही गोदाम में कांटा मौजूद है जो गाड़ियों का कांटा किया जाता है, रोजाना की 200 से ज्यादा गाड़ियों की वहां से तरसील जो अमल जारी रहता है, और वो कांटा भी सरकारी जगह पर मौजूद है लेकिन प्राइवेट लोगों को दिया गया। 240 रुपए फी कांटे की पर्ची है जो कि हजारों करोड़ों रुपए की ये मद है, उसके अंदर जो प्राइवेट लोग होंगे सरकारी माल को तो वो भी खा रहे हैं। नदीम के साथ जो मैं चीज समझना चाह रहा हूँ कि गंदम सूबे की है, जो गोदाम है वो वफाक के हैं, ऐसी सूरत के अंदर कोई प्राइवेट आदमी कैसे नवाजा जा सकता है? जी, इसके अंदर ये कि ये गंदम जो वफाक के जो गोदाम हैं, इन ये चावलों के गोदाम हैं, ये कुछ प्राइवेट लोगों को भी गोदाम रेंट पर दिए गए हैं। अब इसमें जो गंदम रखी गई थी सरकारी, जो कि गोदाम तो TCP के हैं, ट्रेडिंग कॉर्पोरेशन ऑफ पाकिस्तान के गोदाम हैं, और ये कुछ गोदाम ऐसे भी जो प्राइवेट लोगों को भी दिए गए थे, लेकिन ये गंदम इन्हीं गोदाम
तो ये प्राइवेट लोग कौन हैं, इन पर्दा नशीनों के नाम बताइए ना, मालूम तो हो कि किन लोगों ने बहती गंगा में हाथ धोए हैं, किसने पाकिस्तान का खून निचोड़ा है, किसने गरीब लोगों की आहें ली हैं। ये वही सूबा है जहां पर थर है और थर के अंदर बच्चे भूख से मर रहे हैं और यहां पर गोदामों के अंदर पड़ी पड़ी गंदम खराब हो रही है, कोई पूछने वाला नहीं इनको। जी ऐसा दौर भी गुजरा है जिसमें साईं सरकार, सिंध सरकार और वफाक सरकार मिलकर, चूंकि ब्यूरोक्रेसी के मामलात ऐसे हैं कि जिसमें ये तमाम महकमों के ये मिली भगत है, महकमों की इसके अंदर जो करप्शन की कहानियां नजर आती हैं, इसी के अंदर नवाजने की जो नवाजिशात है वो भी नजर आती है, जिस तरह एक महकमे से दूसरे महकमों में ट्रांसफर का अमल रहता है, इसी तरह ये देखा जाए तो वफाक और सूबाई हुकूमत के महकमों की बात है। प्राइवेट तौर पर भी अंदरून सिंध की अगर बात की जाए, चूंकि वहां पर वफाक के गोदाम नहीं है तो वहां भी प्राइवेट गोदाम हायर किए जाते रहे। सबका दौर की अगर बात की, क्योंकि ये 10 साल की कहानी है जिसमें उस दौर के जो मिनिस्टर रहे, अब वो इसका जवाब दे सकते हैं, उनसे इस हवाले से कई इंक्वायरी। कौन कौन रहे हैं मिनिस्टर बता दीजिए नदीम शहजाद, क्यों आप झिझक रहे हैं, नाम लीजिए उन लोगों का जिन्होंने पाकिस्तान की रगों से खून निचोड़ा है, जिन्होंने गरीब लोगों का हक खाया है, जिन्होंने यतीमों मस्कीनों का माल हड़प किया है, नाम लीजिए, बेनकाब कीजिए उन काले चेहरों को। जी उस दौर के अंदर सबका दौर में जो मीर नादर मक्सी जो है बहुत मजबूत सिंध की शख्सियत है, वो वजीर हैं, कई साल वजीर हैं खुराक के, और उनके फ्रंट मैन थे शाहनवाज मक्सी, जिनसे फ्लोर मिल्स मालकान और अमलों की भी टांगे काम जाया करती थी कि उनके ऑर्डर चलते थे। उस हवाले से उस दौर की अगर स्थिति देखी जाए, गंदम की शॉर्टेज भी रही है, पुरानी गंदमें मंगाई गई, गोदामों में लूट खसूट का बाजार गर्म रहा है, कई हजार गंदम की बोरियां चोरी कर ली गई, जिनकी इंक्वायरियां ताहाल चल रही है कि नदीम शहजाद अब क्या बना इस सारे कमीशन माफिया का। नादर मक्सी अभी भी हलीफ है हुकूमत के सिंध के अंदर, क्या इन लोगों के खिलाफ कोई कार्रवाई हो सकेगी, क्या इन लोगों के खिलाफ कोई नोटिस लिया गया, क्या किसी के कान पर जूं तक रेंगी, मीडिया के अंदर तो ये खबरें चल रही हैं, क्या इन लोगों के खिलाफ कोई कार्रवाई भी होगी या हमारी आवाज नगार खाने में तूती की आवाज बनकर रह जाएगी। जीता हाल तो देखने में यही है कि इंक्वायरियां गुप्तन नशिस्तन बर्खास्तन की मिजदाक है कि बातें जरूर होती हैं, कमेटियां बना दी जाती हैं, इन्वेस्टिगेशन उनकी शुरू कर दी जाती है। अब हालिया भी केस सामने जिसमें 2 लाख बोरी के अंदर मिट्टी भरने का केस सामने है, उसमें मिट्टी भर दी गई है और गंदम सरकारी गोदामों से वो बोरियां गायब है, 40,000 बोरी का मामला है। ये वो तमाम तर तहकीकात है जो तफ्तीशी इदारे, जो तहकीकी इदारे कर रहे हैं, तहाल इनका कोई रिजल्ट सामने नजर आता हुआ नजर नहीं आ रहा है। ये तहकीक करी जा रहे हैं, करी जा रहे हैं, ये तहकीक तो गुज़श्ता 3-4 साल से हो रही है लेकिन इसका कोई हल नहीं निकला। क्या ये कोई रॉकेट साइंस हमें बताने जा रहे हैं, कोई एटम बम का नया फार्मूला इजाद करने जा रहे हैं? इन तहकीकी अफसरों को भी उल्टा लटकाना चाहिए। बस इसका ये नजर जरूर है कि मीर नादर मक्सी जो कई साल तक वजारत वजीर खुराक रहे, उनके बाद उन्हें मिनिस्ट्री ताहाल नहीं दी गई, उनकी सिंध हुकूमत से तनाव भी सामने देखने में नजर आया, लेकिन जो उसके नीचे ब्यूरोक्रेसी है जिसके अंदर कई ऐसे नाम है जिनकी जराये की हमारे पास खबर है कि वो क्लर्क भर्ती हुए आज डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोल ऑफिसर बन चुके हैं, अरबों की उन पर भी करप्शन है, उस हवाले से कई ऐसे अफसरान भी जिन्हें एंटी करप्शन ने तलब भी किया लेकिन उन्हें छोड़ दिया गया खामोश। बहुत बहुत शुक्रिया नदीम शहजाद आपका। गुज़िश्ता हुकूमत के अंदर भी यही घपले होते रहे, आज भी होते रहे, सजा सिर्फ ये दी गई कि अब उन्हें वजीर नहीं बनाया गया, लेकिन वो अरबों खरबों रुपए जो हर साल खा लिए जाते हैं उनका कोई हिसाब नहीं, वो बच्चे जो भूख से बिलक बिलक कर थर के अंदर मर जाते हैं उनका कोई हिसाब नहीं, उनका खून किसके दामन पे तलाश किया जाए। अब्बास चद्दर साहब, किसे वकील करें, किससे मुनसफी चाहें, किससे फरियाद करें? इंतहाई अफसोसनाक मुकाम है जी ये जो इस वक्त रिपोर्टर साहब ने बात बताई है, और ये एक जगह पे नहीं हो रहा, ये कई जगहों पे हो रहा है। जब आप गवर्नमेंट की किसी प्रॉपर्टी को रेंटल करते हैं या आप उसको सेल करते हैं तो उसकी प्राइस जो होती है, वो वैल्यू जो उसकी एक्चुअल वैल्यू होती है उससे बहुत कम पे वो लॉट जो आगे ट्रांसफ़र की जाती है। और अगर एक फेडरल गवर्नमेंट का एक वो गोदाम है और वो उसको आपने बहुत कम पैसों पे लीज आउट कर दिया किसी थर्ड पार्टी को, किसी सरदार को, वहाँ के वडेरों को, और उसके बाद वही उनसे आप रेंट पे ले रहे हैं, और जो एक बोरी 3,000 की है उसके अगेंस्ट 9,000 उसका किराया दे रहे हैं, और एंड पे बोरी के अंदर से भी गंदम निकाल के उसके अंदर मट्टी भर के रख ली हुई है,
तो ये तो खुदा का को कहर नाजुर होने वाली बात है। और ये और इंक्वायरियां चल रही हैं के साल से, कोई कुछ भी इसका हासिल नहीं है, नहीं है। क्या कहा जाए, किस तरह इन लोगों को इंसाफ दे। इसमें देखें जो नैब जो है ना वो इस तरह की एक्टिविटीज को देखे, ऐसे एक्टिविटीज को तो नैब को देखना चाहिए ना, बजाय इसके कि आप दूसरे मामलों में उलझे रहें और ये इतने बड़े बड़े नुकसान हुए हैं, तो इसके ऊपर तो बिल्कुल ये करप्शन और करप्ट प्रैक्टिस के जिम्मे में आती है चीज़। और इसकी लीज पहले जो जिन्होंने की और उसके बाद जो वापस उन्होंने उसको रेंट पे लिया जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने, और उसके बाद जो गंदम का वहाँ पे हशर हुआ, ये सारा मैटर जो है ये करप्शन और करप्ट प्रैक्टिस में जाता है। और इंसान तो यहाँ पे आपको पता है उनकी उसकी तो हमारी इंसानी ज़िंदगी की कीमत तो बहुत कम रह गई है। तो बाहर तौर तो मैं समझता हूँ कि ये इसके ऊपर जो हाई ऑफिशल्स हैं या एंटी करप्शन के इदारे हैं, बहुत से इदारे हैं, अब ये भी याद रखें कि हमारे पास इदारे बहुत हैं माशाल्लाह, एंटी करप्शन है, FIA वाले जहाँ पे घुसना होता घुस जाते हैं, इसी तरह नैब का इदारा है, इसी तरह पुलिस का इदारा है, बहुत से इदारे ऐसे हैं जो इसी काम पर मामूर हैं कि वो इन्वेस्टिगेशनें करें, गवर्नमेंट को स्टेट को लॉस से बचाएँ और जहाँ के लॉस हो वहाँ पर एक्शन लें। लेकिन मैं हैरान हूँ कि इतना बड़े बड़े लेवल के ऊपर इतना बड़ा लॉस हुआ है और इसको किसी ने परसू नहीं किया और किसी इदारे को कोई रिस्पॉन्सिबल नहीं ठहराया गया किसी को। तो मेरा ख्याल है कि इसके अंदर इंक्वायरी जो है वो नैब के ज़रिए होनी चाहिए और नैब जो है वो इस पर इंटरफेरेंस करे और उसके बाद चदर साहब दुआ ही कर सकते हैं कि काश नैब ख्वाब खरगोश से जाग जाए, उसे होश आ जाए और वो सियासी इंतकाम की बजाय इस जाने भी थोड़ी सी तवज्जो दे ले, जो अपोजिशन इल्ज़ाम लगाती है उस इल्ज़ाम को जो है वो गलत साबित कर दे और बताए कि हाँ हम वाकईतन अवाम के मफाद के लिए भी काम करते हैं, जहाँ पर रियासत का नुकसान होगा वहाँ पर नैब या दीगर अदारे हरकत के अंदर आएंगे। ये एक ख्वाहिश है, काश के इस ख्वाहिश को इस ख्वाब को ताबीर मिल सके। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चले, अगली कहानी का ताल्लुक पेशावर के साथ है, लापता अफराद से मुतल्लिक पेशावर हाईकोर्ट के अंदर केस जेरे समाअत था, इस केस के अंदर क्या अहकामात जारी किए, नवाब शेर हमारे साथ टेलीफोन लाइन के ऊपर मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं। जी नवाब शेर जी सर, बिल्कुल लापता अफराद के जो केस था वो आज पेशावर हाईकोर्ट में उसकी समाअत हुई, जिसकी चीफ जस्टिस वकार अहमद सेठ ने उसकी समाअत की है। दरख्वास्त गुजार की जानिब से दरख्वास्त दायर की गई कि हुजैफा खान जो 2016 से गायब है और लापता अफराद के जो कमीशन का जो फोकल पर्सन है वो भी अदालत में पेश हुआ। इस केस में इदारों से जवाब नहीं आया था फोकल पर्सन का ये कहना है, जबकि चीफ जस्टिस ने रिमार्क देते हुए उसका कहना था कि कई दुबई तो नहीं चला गया, पैसे बेचता है कि नहीं है वो बंदा, तो इस पर उस चीफ जस्टिस का ये भी कहना था कि जिस थाने से गायब है उसी पर वहां से FIR दर्ज करवा दी जाए, जो जो जिस जिस इलाके से और जिस जहां से वो पता होता है उसी थाने से। बहुत बहुत शुक्रिया नवाब शेर आपका। अब्बास सदर साहब, लापता अफराद का मामला गंभीर होता चला जा रहा है, मुख्तलिफ किस्म की आवाज़ें आती हैं, कभी ये बताया जाता है कि हिरासती मराकज़ के अंदर कुछ लोगों को रखा गया है, कभी अदालत के अंदर आकर मुख्तलिफ अदारे ये स्टेटमेंट दे देते हैं कि हम में से किसी को भी इस हवाले से कुछ भी इलम नहीं है। अब किस तरह इन लोगों को तलाश किया जाए, और कुछ इतलात तो ये भी हैं और साबित भी हो चुका है कि वो लोग जिनको लापता कहा गया वो दुश्मन ममालिक के अंदर बैठे हुए ऐशो आराम की जिंदगी गुजार रहे हैं। अब किस तरह इस बात को डिफाइन किया जाए, कोई खुद गया है, वाकईतन लापता किया गया है, कहीं गुम गया है, कत्ल कर दिया गया है, इस सारे मामले को इन्वेस्टिगेट कैसे किया जाए? ये सब केस टू केस वेरी करेगा कि हर केस की एक अपनी नौयत होती है। कुछ लोग जो होते हैं वो खुद से भी, जिस तरह आपने कहा कि वो हमारे दुश्मन मुल्कों में जाकर बहुत से लोग ऐसे पनाह लेके बैठे कुछ नहीं, हैं बहुत से लोग और यहाँ पे उनके पीछे वावेला किया जा रहा है जी कि वो जो है लापता हो गए। प्रोपगेशन है ना जी, वो एक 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 प्रपोजिशन तो आप इसको ये समझें, इसके ऊपर तो आप कुछ नहीं कर सकते, बिकॉज के अब स्टेट ने जाकर दूसरे मुल्कों में जितने ढूंढना कि कौन वहां बैठा हुआ है, मास हुआ है कि प्रोमिनेंट, लेकिन ये रियासत की तो जिम्मेदारी है ना, उसको मालूम हो कि उनका कौन सा शहरी बगैर इजाजत के सरहद पार कर गया है और कर गया है तो वो किस तरह कर गया है, और अगर बगायदा किसी रूट से गया है तो उसका इंदराज क्यों नहीं है, ये भी तो रियासत की जिम्मेदारी। जी बिल्कुल, रियासत की जिम्मेदारी है। मैं असल में आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि ऐसे लोग जो कि कहने की बात है कि जो कि हमारी एजेंसीज या हमारे लॉ इन्फोर्सिंग जो इदारे हैं
वो एलिगेशन इनडायरेक्टली तौर के ऊपर, ये जो लोग लापता की बात करते हैं वो एलिगेशन यही लगा रहे होते हैं कि इनफैक्ट हमारे जो भी उनका रिलेटिव है या बच्चा है या बेटा है या जो भी फादर है उसको पाकिस्तान की लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज ने गायब कर दिया हुआ है, उठा के कहीं पे उनको रख लिया हुआ है रास्ते में चलिए, आखिर कुछ में। हो सकता है कि अगर मामला ऐसे ऐसे भी हालात होते होते हो तो हो, वो तो लेकिन कुछ लोगों ने तो ये स्टैम्प पेपर बनाकर अपने पास रख लिया है कि कोई भी हादसा हो फौरी तौर के ऊपर रियासी इदारों के ऊपर इल्जाम लगा दिया जाए। जी बिल्कुल ठीक है, क्योंकि लिबर्टी जो है कॉन्स्टिट्यूशन एक फंडामेंटल राइट में ये चीज़ शामिल होती है, तो जब इस तरह की पटिशन्स ऑनरेबल कोर्ट्स के सामने आती हैं तो नेचुरल तौर के ऊपर कोर्ट्स कहती हैं कि जब हेबियस कॉर्पस जैसे हम कहते हैं कि ब्रिंग द बॉडी बिफोर द कोर्ट, तो कोर्ट उसको ऑर्डर कर सकती है कि इस शख्स को ढूंढे और उस ढूंढ के अदालत में पेश करना जो है वो स्टेट की अब जिम्मेदारी अदालत ने है। कह दिया है कि मुतलका थाने के अंदर मुकदमा दर्ज करवाया जाए। अब जी थाने वाला क्या करेगा, बेचारे के पास ना तो वसायल है ना उसके पास इतने पैसे हैं कि बैरून मुल्क ट्रेवल कर सके, हत्ता के फोन करके ही चेक कर ले। बस वो यही करेगा कि वो मुकदमे के ऊपर कुछ का एविडेंस लिखेगा, शहादतें लिखेगा और उसके बाद वो उसकी तलाश वो करेगा गुमशुदा और फिर दाखिल और दफ्तर उसको दाखिल दफ्तर कर देगा। और उसने क्या करना है, अगर इसके अंदर इतनी बड़ी बड़ी कोर्ट्स के अंदर बड़े बड़े इदारों के हेड जो हैं वो आके मिसस्टेट कर दें कि जी हमारे पास शक, और ऐसा होता भी है कई जी जगहों पे, तो ऐसे हालात के अंदर जो एक सब इंस्पेक्टर और एक ASI जो है वो उस शख्स को कहाँ से ढूंढेगा। अलबत्ता ये भी है कि बहुत से ऐसे वाकयात भी हुए हैं जिसके अंदर ऑनरेबल कोर्ट्स की इंटरफेरेंस की वजह से लोग जो है जिनको महबूस किया गया था और उनको छोड़ दिया गया है। यहाँ पे एक बात मैं और करता चलूँ कि रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट जो है ये एक जुर्म है, वो चाहे कोई इदारा करे चाहे कोई प्राइवेट पर्सन करे, किसी भी शख्स को उसकी मर्जी के खिलाफ किसी एक जगह पे बंद कर देना, उठा के गायब कर देना, एबडक्शन की जो माइनर बच्चों को लेके जाते हैं वो किडनेपिंग, ये सारी जो है ये जराइम में आती है। और इसी तरह अगर आप किसी मेजर को उठाते हैं तो एबडक्शन के साथ रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट उसके आपके उसका रॉन्गफुल जुर्म। कन्फाइनमेंट किसी तौर के ऊपर भी जायज नहीं है, चाहे उस शख्स को उसकी मर्जी के खिलाफ उठाया गया हो या फिर किसी जुर्म के तहत बगैर किसी इंदराज या FIR के उसे रखा गया हो, गैर कानूनी ही कहलाएगा। और कि अपने प्यारों का दुख अल्लाह किसी को ना दिखाए, वो लोग जिनके प्यारे उनसे जुदा हैं अल्लाह उनके प्यारों को उनसे जल्द मिलाए। और अगर हमारे इदारे इस हवाले से कोई मौसर और बेहतर मुस्बत काम कर सकें तो यकीनन बहुत सारे लोगों की दुआएं लेंगे, अगरचे वो मुमकिन है उन इदारों के पास ना हो, लेकिन उन लोगों को ढूंढने के लिए ये इदारे यकीनन अपना किरदार अदा कर सकते हैं। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ जाता है, अपने मेज़बान राय हसन को इजाज़त दीजिए और अपना बहुत सा ख्याल रखिए, क्योंकि आप ही तो हैं पाकिस्तान।